10 डैम्स बनाने का। 10 साल तक पाकिस्तान में 10 नए डैम्स बनेंगे। हमारे पास आगे पानी की भी कमी आ रही है क्योंकि आबादी बढ़ती जा रही है और जब तक हम डैम्स नहीं बनाएंगे हम पानी को स्टोर नहीं कर सकेंगे। मोमन डैम 2025 में तैयार हो जाएगी, 2028 में इंशाअल्लाह बादशाह डैम तैयार हो जाएगी। आने वाले नस्लें हैं उनका हम फ्यूचर प्रोटेक्ट करें। अफसोस होता है कई दफा कि हमने पहले इन चीजों का नहीं सोचा। बादशाह डैम 1984 में फैसला हुआ था बनाने का, क्यों नहीं बनी? दूर की सोच किसी में नहीं थी। इलेक्शन टू इलेक्शन की प्लानिंग की वजह से आज अपने लोगों को इस मुश्किल में डाला। अगर हम ये पानी के ऊपर ही बिजली बनाते रहते, बदकिस्मती से वो नहीं बनाई, कौम को बहुत नुकसान उठाना पड़ा। दूर का ना सोचा हमने, लॉन्ग टर्म प्लानिंग नहीं की। हमारी कोशिश ये है कि पाकिस्तान वो मुल्क हो 2030 तक जिसकी ज्यादातर जो बिजली बनेगी पानी से बनेगी या फिर वो सोलर से बनेगी।